कर दिया। वापस दे दो। कितने मिनट क्या करूं? डॉक्टर हेलो देखा साढ़े 300 में अभी वो हालांकि ये जो रेट दे रहा है वो उनको दे रहा है इनको हेलो लोकल इनको मान लो ना चलने दे। और मैंने उससे बात करी मेरा 28 लोकेशन पे है हमारे तो मैं वो कह रहा था मिल लो मेरे से मैं तो बाहर हूँ अमन भी दिया करके आएंगे मिल लेंगे मैंने कल मिलोगे यार वो कल नहीं कल तो उस दिन मगर वो आप बोलो तो मैं देवास को ले जाएंगे देखो ना बस बंद कर दो, बंद कर दो।